होती है, दस ही बढ़े कुटुंब परिवार। और ये हमारे प्रिय मित्र सुमित नारायण फौजी, इनकी तरफ से ये पीयूष यादव उनके भतीजे हैं। इसमें लिख के लाए हैं, फरमाए सास खवाए रबड़ी। हाँ, फिर का है बहू मचाए गबड़ी। हाँ, ये गाना हमने बहुत पहले दिया था और क्षमा चाहते हैं, आज रात्रि में हम जब कथा कहेंगे तो सबको सुनाएंगे, परेशान न हो, ठीक है? कोई बात ना है, बच्चों की इच्छा रहती है। इतनी दूर से बेचारे रुपया दो से ले आए हैं, कामना करेंगे भगवान से सदमार्ग पर चलाते रहें, सद्बुद्धि दें और किसी प्रकार का कोई कष्ट ना होवे। राधा रानी भंडार इनकी हरी भरी बनाए रखिए, मेरी आशा और आकांक्षा है। बोले आनंद कंद भगवान की। बहुत पहले मैंने ये दिया था, एक लाइन में हम जरूर गाएंगे। इच्छा है बच्चों की, कोई बात नहीं, शांति बनाए रखें। कि मिले कर आए परवाना, आया बहुवन का जमाना। कैसे? कि सास खबाई रही रबड़ी, बहू तो मचाई रही गबड़ी। सास खबाई रही रबड़ी, बहू तो मचाई रही गबड़ी। हाँ, सास खबाई रही रबड़ी, बहू तो मचाई रही गबड़ी। अम्मा के विचार हैं, 4 जन को चौधरी और 5 लट्ठ को पंच, जन के घर में 6 लट्ठता को अंचन पंच। सबसे बड़े लला की शादी भई। सास कहे बहू आएगी जरूर, आकर झाड़ू लगाएगी जरूर। झाड़ू लेकिन हुआ क्या, सासु लगाई रही झाड़ू, बहू पीवे चली गई दारू। सासु लगाई रही झाड़ू, बहू पीवे चली गई दारू। जय हो गुरुदेवा। और साथियों देखा, अम्मा विचार करने लगी। आप लोग कह रहे होंगे, माताएं बहनें समझ रही होंगी, कोई ऐसी माताएं बहनें नहीं दारू पीती हैं, लेकिन मैंने कई देखे हैं शहर जिनमें खूब बियर पीती हैं, खूब डटकी। कहूँ माताएं बहनें तो पिंडल ले आती हैं 2 सवार। और फिर देखो बट्टा जमना प्रारंभ हो जाता है। यहाँ कोई ना पिए तो यहाँ की बात नहीं कर रहे हैं, हम इधर की बात कर रहे हैं, कानपुर साइड की। तो माताएं बहनें पीती हैं, यूं पीती। हाँ, कछु आवाज आ रही पीछे से, माताएं बहनें कछु लकड़िया की तंबाकू खाए लेती हैं। हाँ, खाए लेती परिचित महाराज, देखो परिचित अम्मा खाए लेती। अच्छा, तो कोई बात नहीं, ऐसा ही नहीं। सास कहे बहू आएगी जरूर, आकर पोछा लगाएगी जरूर। पोछा लेकिन हुआ क्या, हुआ? लगाई रही पोछा, बहू खाए रे चली गई समोसा। सास लगाई रही पोछा, बहू खाए रे चली गई समोसा।
कोई बात ना है।